ملاقاتوں میں پہلی مرتبہ مجلس اتحاد المسلمین بھی اپنی قسمت کو آزما رہی ہے اور سب جماعتوں میں اور مجلس میں اگر کچھ ہے تو وہ یہ ہے کہ آپ اگر نظر ڈالیں گے بہت سی جماعتیں ہیں بہت سے امیدوار ہیں لیکن ان میں صرف ایک اپنا امیدوار اور اپنی جماعت نظر آتی ہے اور وہ مجلس اتحاد المسلمین ہے یہ بات میں اس لیے کہہ رہا ہوں کیونکہ 70 برس کی ہندوستان کی آزادی کی سیاست میں کئی شور ہم نے دیکھے کئی آوازیں ہم نے سنی لیکن اس ہندوستان کے سیاسی شور میں مایا کی آواز سنی ممتا کی آواز سنی لالو کی آواز سنی ملائم کی آواز سنی گاندھی کی آواز سنی پہاڑ کی آواز سنی ہم نے سب کی آواز سنی لیکن اس شور میں اگر کوئی آواز سنائی نہیں دیتی تو ہماری اپنی آواز سنائی نہیں دیتی اور آج اس شور میں ایک اور آواز بھی آئی ہے اور وہ آواز آپ کی اپنی آواز ہے جو مجلس اتحاد المسلمین سے جانی جاتی ہے پہچانی جاتی ہے اور یہ آواز ضرور کمزور ہوگی لیکن کل کو یہ آواز ایک نئی طاقت بن کے ابھرے گی اور دنیا کو اور ہندوستان کی ہر سیاسی جماعت کو اس طاقت کے سامنے جھکنے پر مجبور کرے گی 70 برس کی ناانصافی پر انصاف مانگنے والی آواز مجلس ہے 70 برس کی حق تلفی پر حق مانگنے والوں کا نام مجلس ہے اور مجلس مذہب کی سیاست نہیں کرتی مذہب کے نام پر اور بھی نہیں مانتی مجلس کی اگر کوئی شکایت ہے کوئی شکوا ہے کوئی گرا ہے تو وہ یہ ہے کہ 70 برس میں مذہب کے نام پر ہر کسی نے ہم کو ہمارے حق سے محروم کیا مذہب کے نام پر ہم پہ ظلم کیا گیا مذہب کے نام پر ہمارے بچوں کو علم سے محروم رکھا مذہب کے نام پر ہم کو روزگار نہیں دیا گیا مذہب کے نام پر ہماری عزتیں لٹی قسمتیں لٹی ہماری بستیاں جلی آج جو 70 برس پہ مذہب کے نام پر جو ناانصافی ہوئی ہے اس ناانصافی کو انصاف میں بدلنے کا مطالبہ کرنے والوں کی آواز مجلس اتحاد المسلمین ہے مجلس مظلوم کی آواز ہے مجلس حق پرستوں کی آواز ہے اور آج اگر میں 70 برس کی ناانصافی کی بات کرتا ہوں تو صرف زبانی جمع خرچ نہیں بلکہ گوپال سنگھ کمیشن سچر کمیٹی رنگناتھ مشرا کنڈو کمیٹی مینوتر خان کمیٹی کوئی بھی کمیٹی کو اٹھا کر دیکھ لو آپ کو ہر کمیٹی میں یہی ملے گا کہ سب سے پچھڑا ہوا سب سے کمزور سب سے آخر میں اگر کوئی ہے تو ہندوستان کی سب سے بڑی اقلیت مسلمان اور آج ہمارا ملک ترقی کر رہا آگے بڑھ رہا شہر بڑے ہو رہے ہیں بڑی بڑی عمارتیں بڑی بڑی روڈ بڑے بڑے انفراسٹرکچر آ رہے ہیں انفارمیشن ٹیکنالوجی میں آگے بڑھ رہے ہیں آئی ٹی سیکٹر میں آگے ڈیفینس سیکٹر میں آگے سائنس میں آگے ٹیکنالوجی میں آگے لیکن آج افسوس تو اس بات کا ہے کہ اگر سب سے پیچھے اگر اس ملک میں کوئی ہے تو وہ مسلمان اگر یہ ملک کو سپر پاور بننا ہے نمبر ون بننا ہے تو اسی وقت بن سکتا ہے
जब इस मुल्क के हर शहरी को इस मुल्क के तरफी का हिस्सेदार नहीं बनाया जाएगा उस वक्त तक नहीं बनेगा। क्या मेरी बात गलत है? तरफी तो सबकी हुई, खुशहाली तो सबकी हुई, लेकिन अगर कोई पीछे रह गया तो सिर्फ हिंदुस्तान की सबसे बड़ी अकलियत। तरक्की तो छोड़ा, मुल्क में फॉरेन इन्वेस्टमेंट, मुल्क में बाहर से पैसा, मुल्क में बाहर से टेक्नोलॉजी उस वक्त तक नहीं आ सकती जब तक कि मुल्क का लॉ एंड ऑर्डर अच्छा ना हो। लेकिन आज आप बताइए, इस मुल्क में अगर सबसे ज्यादा कोई अपने आप को गैर महफूज महसूस करता है तो फिर से इस मुल्क का कोई और नहीं, सबसे बड़ी अकलियत मुसलमान है जो अपने आप को गैर महसूस महसूस करते हैं। गैर महफूज क्यों? इस वजह से कि 70 बरस की तारीख में 50,000 से ज्यादा फिसाद के जरिए हमको लूटा गया, खाटा गया, जलाया गया, हमको तबाह बर्बाद किया गया। न सिर्फ ये, गैर महफूज इसलिए कहता हूं कि अखलाक की मौत भी निशानी है गैर महफूज होने की, साहिब नुमान की मौत निशानी है गैर महफूज होने की। हरियाणा में 2 मुस्लिम लड़कियों की इस्मत और उनका बाद में कत्ल, ये भी निशानी है गैर महफूज होने की। मुजफ्फरनगर का विवाद गैर महफूज होने की एक और निशानी है, तो गुजरात के विवाद गैर महफूज होने की एक और निशानी है। तो आज अगर मैं यहां खड़ा हूं तो मैं किसी से भीख मांगने के लिए नहीं खड़ा हूं, मैं अपना हक मांगने के लिए खड़ा हूं। जो हक मुझे दस्तूर ने दिया है, जो हक मुझे मुल्क ने दिया है। ये कांग्रेस ने और एनसीपी वालों और नाम यहां सैकड़ों ताकतों ने तो हमारे हाथ में ठीक का कटोरा थमा दिया, और आज मजलिस वही कांग्रेस वही एनसीपी जो हमारे हाथ में ठीक का कटोरा थमाई थी, आज मजलिस आपके इतिहास, आपके जोश, आपकी ताकत, आपके दुआ, आपके एतमाद के जरिए उसी ठीक के कटोरे को पवार और गांधी के हाथ में थमाने को आई है। जिन्होंने हमको भिखारी बनाया, हम उनको भिखारी बनाने आए हैं। जिन्होंने हमारा हक छीना, हम उनसे अपना हक हासिल करने के लिए आए हैं। मजलिस कमजोरों की जमात नहीं है, मजलिस हार और जीत की परवाह किए बगैर काम करती है। हार और जीत अल्लाह के हाथ है, एक हारेगा एक जीतेगा, लेकिन हम बेदार करने आए हैं। आपके सपनों से इंतजार को खत्म करके इतिहास को पैदा करने आए हैं। और हफीज की फातह वो नहीं होता जो इलेक्शन जीतता है, सच्चा फातह वो होता है जो हार कर भी दिलों को फतेह कर ले, वो हकीकी फातह होता है। हम कोरला के असेंबली इलेक्शन जरूर हारे, कोई जीत कर भी हारे तो हम हार कर भी जीते। 28,000 वोट कोई मामूली वोट नहीं। हमसे कहते हैं कि हम कम्युनल है, अरे हम कम्युनल नहीं, मजलिस कम्युनल नहीं, मुसलमान कम्युनल नहीं, ये कोरला के लोग कम्युनल नहीं। अगर कम्युनल होते तो अविनाश को 28,000 वोट नहीं मिलते, एक दलित को 28,000 वोट मिले। अरे ये मजलिस है, अरे हम काम करते हैं सबके लिए। हमारे पास किसी का इम्तियाज नहीं। हैदराबाद में हमारा मेयर आया तो सबसे पहला मेयर मुसलमान नहीं बना, हमने दलित को मेयर बनाया था हैदराबाद का।
कचनान सर हम पे तनकीद करते हैं तो मैं पूछना चाहता हूं तनकीद करने वालों से तुमने क्या दिया? तालीम में सबसे पीछे मुसलमान, ये एनसीपी कांग्रेस ने वादा किया था रिजर्वेशन का, क्या रिजर्वेशन मिला आपको? हैदराबाद में, आंध्रा में, तेलंगाना में मुसलमानों को रिजर्वेशन है तो कैसे मिला? इत्तेहाद की वजह से, सियासी ताकत। अरे आज हम वही काम यहां करने आए, आज मजलिस का तैयार मुस्लिम सर जबानी जमा खर्च नहीं करती बल्कि अमली तौर से आए, और ये एनसीपी के कांग्रेस के लोग डराते हैं मजलिस के लोगों को, धमकाते हैं, मजलिस का परचम कहीं लगा है तो कहते हैं कि तुम्हारी झुग्गियां, तुम्हारी झोपड़ियां इलीगल है, तोड़ देंगे। अरे कोई माय का लाल पैदा नहीं हुआ तो पानी का देंगे, अरे हम तुम्हारे घरों की नई पानी कर देंगे भीड़ वालों, तुम हमारे घरों में अंधेरे करेंगे तो तुम हम तुम्हारे खानदानों में अंधेरे कर देंगे, कमजोर न समझो उनको। अब वो दिन गए जब बोलते थे, अरे वो दिन गए जब तुम बोलते थे हम सुनते थे, अब दिन फरक गए हैं, अब हम बोलेंगे और तुमको सुनना पड़ेगा। मुस्लिम आपके हक की लड़ाई लड़ रही है, आपके व्यवहार की लड़ाई लड़ रही है, आपकी शान, आपकी शौकत, आपकी अजमत की लड़ाई लड़ रही है। आज हमसे फिरका परस्त कहने वाले कांग्रेस एनसीपी से कहूंगा कि 20 दिन पहले अखबार में मैंने पढ़ा था कि महाराष्ट्र की सियासत में नए समीकरण हो, हिंदी मुझे नहीं आती होती, सही लफ्ज है ना समीकरण, वाह क्या नए समीकरण हो रहे हैं। रायगढ़ में कांग्रेस किससे मिलकर इलेक्शन लड़ रही है? किससे? शिवसेना से। एक तरफ सोनिया गांधी की तस्वीर है तो दूसरी तरफ उद्धव ठाकरे की है, क्या समीकरण हो रहा है? गांधी ठाकरे बन रहा है, ठाकरे गांधी बन रहा है, क्या समीकरण? हम कम्युनल ये क्या है? अरे ऐसा समीकरण के नाम भी बदल रहे हैं, और फिर दूसरी तरफ पवार साहब बेचैन है, शिवसेना ताई हटाते ही पवार कूदने को तैयार है, यहां भी समीकरण हो रहा है। शरद पवार मोड़ी बन रहे हैं, मोड़ी पवार बन रहे हैं, क्या समीकरण? और फिर हमसे सवाल, अरे ये ठेकेदार है क्या? सेक्युलरिज्म का सर्टिफिकेट इनके पास, नेशनलिज्म का सर्टिफिकेट उनके पास, ये जो बोले सुनना नहीं सुने तो एंटी नेशनल, ये जो बोले सुनना नहीं सुने तो ये सेक्युलर औरतों के तस्लीम। हम गांधी के गुलाम नहीं, हम पवार के गुलाम नहीं, हम अपने आप को मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गुलाम हैं, हमने गुलामी को कबूल कर लिया, अब किसी की गुलामी को कबूल नहीं कर सकते, नहीं कर सकते, नहीं कर सकते, जो भी देना है लेना है वो तो हमारा लाख और हक का। मजलिस इत्तेहाद मुस्लिम हक की आवाज बनकर आई और हक हासिल कर रही है, ये मजलिस इस बात की गवाही देता है कि कितनी मोहब्बत है इनके दिलों में, ये मजलिस इस बात की गवाही दे रहा कि इनको आस है हमसे, उम्मीद है हमसे, ये जानते हैं कि किसी ने कुछ नहीं किया, ये कम से कम कुछ करेंगे। अल्लाह से रसूल की कसम, हम आपके उम्मीदों को मायूस होने नहीं देंगे, नहीं देंगे, नहीं देंगे। Oh!
कहां जा रहा, सबका साथ सबका विकास, किसका साथ हुआ किसका विकास हुआ? विकास को छोड़ो, पूरा मुल्क विनाश का बड़ा सनत विनाश का शिकार हो गया। इकोनॉमी गिरा, रिसेशन, लोग परेशान, नोटबंदी में खराब में 15 लाख आए नहीं आए, 15,000 अपने अकाउंट से नहीं निकाल सकते, कोई बड़ी बात नहीं। इस वास्ते बोलते हैं देख समझ के होते हैं, अब चार वाले को देंगे तो विनाश नहीं तो जाएगा। और मैं बोला तो बोलेंगे चार वाले को, हमारे प्राइम मिनिस्टर खुद कहते हैं बार को उसका हाथ दे दो, पूरी दुनिया फिरे, हमारी दीदी नजर नहीं आई। और फिर ना दीदी को हक दिए ना मां का एहतराम करे, नोटबंदी में बूढ़ी मां बेचारी बाजार में खड़ी है, सिर्फ दिखावा सियासत, ओहो देखो मेरी मां भी खड़ी है। अरे मोदी तेरी लगा, अगर मैं होता मेरी माँ होती तो मैं अपनी माँ से कहता कि माँ आप घर में रहिए, मैं जाता हूँ खबर। सिर्फ एक्टिंग, ये तो फिल्मी नगरी है मुंबई। अशोक कुमार, दिलीप कुमार, पृथ्वीराज कपूर, राज कपूर, अमिताभ बच्चन, शाहरुख खान जैसे एक्टर आए, लेकिन मैं कहूंगा ये सब एक्टर के साथ है नरेंद्र मोदी के एक्टिंग के साथ। सिर्फ एक्टिंग, सिर्फ दिखावा, काम क्या है बताओ? जीडीपी का है की गया, सीएचसी की गया, इंडस्ट्रियल ग्रोथ की गया, रिसेशन आ गया, डॉलर 70 के करीब आ गया। आप बोलते थे मनमोहन सिंह, तो मनमोहन सिंह की उम्र के बराबर आज का है एक और नौकरी। सिर्फ बातें बातें बातें, मैं तो पकी हूँ, छोरा पकड़ा चला जाऊंगा। अरे कैसा पकी है ये 15 लाख का सूट कर देगा, छोरा पकड़ा चले जाऊंगा। जब भी जा रहे हो जाते जाते अगर भूल गए तो मैं तुमको दूंगा मिस्टर मोदी चाय की खेती और चाय का भावी और चाय की बत्ती है। बातें आज मनरस यही बातें कहती है, अरे मनरस डरती नहीं है, चाहे वो गांधी होने दो, मोदी होने दो, पवार होने दो, आंखों में आंखें डाल कर बोलती है। हमारे हाथ दराज है, इख्तदार के किले वालों से खेलेंगे, लेकिन हम अपने दामन के तार बेचने आज हम परिणाम लगाते। अरे तुमने क्या किया? अरे हम आज अपनी आवाज के जरिए एक इतिहास का इंकलाब करता हूं। मैं क्या चाहता हूं? मैं क्या चाहता हूं? इंसाफ। मैं क्या चाहता हूं? मेरे बच्चों को पढ़ने के लिए स्कूल। मैं क्या चाहता हूं? मेरे बीमारों के इलाज के लिए दवा खाने। मैं क्या चाहता हूं? मेरे बस्तियों में साफ पानी। मैं क्या चाहता हूं? मेरे बस्तियों में गंदी मोरियां नहीं।
मैं क्या चाहता हूँ मेरे बच्चे जो जेलों में सड़ रहे हैं इनको छोड़ दो, मैं क्या चाहता हूँ मेरी इज्जत किस्मत को लूटने वालों को सजा दो, मैं क्या चाहता हूँ पार्टी मस्जिद के खातिरों को फांसी के सूली पर लटका दो, मैं क्या चाहता हूँ एहसान जाति के खातिर को सूली पर लटका दो, मैं क्या चाहता हूँ इस जहां को इंसाफ दे दो, मैं क्या चाहता हूँ लड़ा पाटिया के मेरे भाइयों को इंसाफ दे, मैं क्या चाहता हूँ मुंबई के विधान में जिस खातिर का नाम लिया गया श्री कृष्णा को लेकर बाल खा गए तो उसको फांसी के लटकाना था मुझे, लेकिन तुमने नहीं किया। हम यही चाहते हैं मैं अपना की मौत पर इंसाफ, मैं साहेब गर्दमान की मौत पर इंसाफ, क्या गुनाह है क्या गलत है? अरे आज यदवंतीन अवैसी की दलन की अंदाज नहीं है, अनवर अवैसी का गुस्सा नहीं है, अनवर अवैसी की ललकार नहीं है, या है हर इंसान की आवाज अकबरुद्दीन अवैसी से निकल रही है, चाहे आपकी आवाज नहीं, चाहे आपका मुतालबा नहीं, सुन लो देखो आज भारत मां के सुपुत्र नरेंद्र मोदी 56 इंच का सीना, अरे 56 इंच के सीने से कुछ नहीं होता, हमारे जैसा 4 इंच का दिल है तो काफी है, एक गर्दन को दर्द कर दे कहा गर्दन के गर्दन हमारे पास तो सिपाही की आ रही है और मिस्टर मोदी नवाज शरीफ से गले मिले। अरे मेरे भाई आज नरेंद्र मोदी हर एक चीज में नाकाम हो चुका मगर एक चीज में कामयाब हो रहा, मैं नरेंद्र मोदी को मुबारकबाद देता हूं। आप बोलेंगे अकबर साहब नरेंद्र मोदी को मुबारक, हाँ इंडिया नंबर वन कंट्री बन गया है बीफ एक्सपोर्ट करने के लिए, हिंदुस्तानी पीर नहीं खा सकता, पीर घर में रहा तो मार डालेंगे, पीर बिरयानी में रहा तो रेप कर देंगे, पीर थैली में रहा तो गोबर खिलाएंगे, अरे यहां पे पीर नहीं लेकिन दुनिया को भी लास्ट ईयर 28 लाख टन पीर एक्सपोर्ट हुआ, इस साल 18 लाख, मोदी सरकार में 70,000 करोड़ एक्सपोर्ट हुआ, मेरे भाई नहीं नहीं गांव रक्षक तुमने मुसलमानों को गोबर खिलाया था, अफ़सास को मारा था, बच्चियों का रेप किया, अब इतना भी पाया जा रहा है आप गोबर किसको खिलाएंगे, यही मंदिर का काम है। अब ये खिलाने की बात मंदिर से हटके कोई कर सकता है भाई? यही मंदिर है, यही मंदिर, यही कहना चाहता हूं, बताना चाहता हूं कि किसी के पास जरूरत नहीं है, हिम्मत नहीं है, लेकिन हमारे पास हम हक के लिए लड़ रहे हैं और याद रखो नरेंद्र मोदी 17 करोड़ वोट लेकर वजीर आजम बना और आपकी आबादी कितनी है? छोड़ो मुझे ही भोगे
सकते थे और ना भी जा सकते थे। वोट की अहमियत का समझो, वोट की ताकत का समझो, दस्तूर में दिए गए हुकूक का समझो, जमहूरी की मदद करो, जमहूरियत के रास्ते पर हो। हम लड़ेंगे तुम्हारे लिए, हम लड़ेंगे तुम्हारे लिए, आगे बढ़ो, हम तुम्हारे साथ हैं। गोली चलेगी तो पहले इन सीने पे चलेगी, जेल जाएंगे तो पहले हम जाएंगे। अरे अकबरुद्दीन ओवैसी सीने में गोली खा कर आया है, दर्द खा कर आया है, हम मरने वाले होगा। वक्त और हालत की लगा कर प्रसन्न हो, कहना तो बहुत था, वक्त कम मिला। ये सिलसिला हो रही जो तुम सिलसिले खा सको, मेरे पसा गए हम को मेरी जुबा ये पसा है। हम फिर कहेंगे, मगर आपसे कहूंगा कि जोरदार